हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार दोबारा से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रोमोल में। देखिए, आज जो वीडियो हम बनाने जा रहे हैं वो इस टैप अडेप्टर पे, जो कि आपने देखा होगा हर एक फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में आता है। तो इसको लगाने के लिए जब आप प्लम्बर को बुलाते हैं तो अब आपको प्लम्बर की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसको लगाने का आज मैं बिल्कुल सीधा तरीका आपको बताऊंगा कि किस तरह से इसको आप टैप पे फिट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। इसको वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे एक दरख्वास्त और करना चाहूँगा, जिसने भी जो नए व्यूअर्स हैं हमारा, जिसने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उनसे हमारी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अगर आपको ये पसंद आए तो देखिए दोस्तों, आपको क्या करना है। अगर आपका टैप का जो डायमीटर है, जो आउटलेट डायमीटर है, अगर वो बिल्कुल वो अगर पतला है, स्टेनलेस स्टील का होगा, तो आप इसको, जो प्लास्टिक का ये लगा हुआ है, तो इसको निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर डायमीटर थोड़ा बड़ा है, नहीं फिट हो रहा है, तो आपको क्या करना है, इसको खोल के इस प्लास्टिक के इसको निकाल देना है और आपको दोबारा से इसको फिट करने का सिंपल तरीका है। इसमें देखिए दो पोर्शन है, एक प्लास्टिक का है और एक ऊपर स्टील का है। तो आपको क्या करना है, इसको नीचे से पहले लूज कर लेना है। लूज करने के बाद आप इसको क्या करेंगे, जो स्क्रू है इसके वो ढीले कर लेंगे। स्क्रू लूज करने के बाद आपको क्या करना है, सिर्फ दो ही स्क्रू आपको टाइट करने पड़ेंगे। मैं आपको करके दिखा देता हूँ। ये आप इसको फिट करेंगे तो जो दो स्क्रू आपको टाइट करने हैं वो ज़्यादा लूज करने हैं, जो फ्रंट में रहेंगे, क्योंकि स्क्रू ड्राइवर आपका पीछे चल नहीं पाएगा। तो आपको ऐसे नीचे से बिल्कुल प्रेस करके इसको चिपका देना है उसको, जिससे कि ये जो रबड़ है इस पे बिल्कुल फिट हो जाएगा। जब आप नीचे से टाइट करेंगे तो ये बिल्कुल फिट होने के बाद वाटर जो आपका लीकेज है वो भी लीकेज नहीं होगा। देखिए, इसको ऐसे करके आप टाइट करेंगे। स्क्रू टाइट करने के बाद आपको क्या करना है, जो ये नीचे का जो पोर्शन है इसको एंटी क्लॉकवाइज आप घुमाएंगे। तो आप इसको जब तक ये टाइट हो जाए अच्छे से, बिल्कुल अच्छे से टाइट करना है। उसके बाद आप इसको नीचे हाथ रख के यहाँ से और ऐसे चेक कर सकते हैं। देखिए, टैप मैंने खोल दिया है, किसी तरीके का वाटर लीकेज नहीं है, तो इसका मतलब हमारा जो टैप अडेप्टर है वो बिल्कुल अच्छे से फिक्स हो गया है। देखिए, तो यही आसान और सीधा तरीका है इसको टैब अडेप्टर को लगाने का। अगर आपको ये पसंद आई हो वीडियो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। थैंक यू सो मच।